हेलो दोस्त, मेरा नाम है विशाल शर्मा। स्वागत है आपको विशाल कार की। मैं हूँ गौरव फ्रॉम इंडिया से। भाई ये रहा BMW 318i। ओके, 3 सीरीज है भाई। ये 2018 मॉडल है। और मैं आज इसका बताऊँगा ऑयल फिल्टर कैसे इसमें फिशिंग करते हैं भाई। ठीक है, कई मैकेनिक भाई लोग इसका ऑयल फिल्टर सही से नहीं लगाते हैं। ऑयल फिल्टर उसी के अंदर टूट भी जाता है। ओके, ताई मैं आपको बताता हूँ। जैसे देख रहे हैं इसका ऑयल फिल्टर है। मैं ऑयल फिल्टर इसका चेंज कर रहा हूँ। तो प्रॉपर मैं आपको बताना चाहता हूँ मेरे भाई इसका ऑयल फिल्टर कैसे लगता है BMW में। ठीक है, कई गाड़ियों में देखते हैं कि ऑयल फिल्टर ऐसा आता है। ये देख रहे हैं ना आकार। ये देखिए यहाँ पे सील लगा है। ये थोड़ा सा पिन निकला है। ठीक है, पिन जैसे निकला है तो क्यों निकला है यहाँ पर ही इसके अंदर देखिए तो सुराख दिखाई दे रही है। देख लो सुराख, ये सुराख देख रहे हो ना। ये वाला सुराख में ये ऑयल फिल्टर बैठने की जगह है। ठीक है, तो ऑयल फिल्टर ये बैठता है। जो सुराख दिखाया हुआ भाई वो सुराख में ये अंदर बैठेगा। ठीक है, कई लोग मैकेनिक क्या कहते हैं वो तो ऐसे लगाना चाहिए। पहले उसको प्रॉपर इसके अंदर बैठा देना चाहिए। तो प्रॉपर ऐसे नहीं बैठे, पहले इसको फिल्टर को बैठाते हैं। ठीक है, पहले फिल्टर बढ़िया से उसमें बैठा देते हुए इजीली उसमें, जब तक आपको कंफर्म ना हो जाए कि फिल्टर उसमें बैठ गया है तब तक ये आपको लगाना नहीं है। कई मैकेनिक भाई ये तोड़ देते हैं, मालूम है, कई तोड़ देते हैं तो लगता है गाड़ी में आवाज़ करना, मिस फायरिंग आने लगती है, बहुत प्रॉब्लम आ जाती है मेरे भाई। और एक सर्कुलेशन सही नहीं हो पाता है। ठीक है, इसीलिए बता रहा हूँ कि आपको ये नॉलेज मालूम है। कोई भी BMW आए आपके पास तो ऐसा ऑयल फिल्टर मिले तो सबसे पहले आपको ये देख लें ऑयल फिल्टर कैसा है। ठीक है ना, उसके बाद ऑयल फिल्टर को फिक्स करें। ऐसा रहेगा तो इसका तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, इससे तो आराम से इजीली बैठ जाएगा। प्रॉब्लम ये कर देता है मेरे भाई, जल्दी बैठता नहीं है, कई लोग मैकेनिक बैठा नहीं पाते हैं। ओके मेरे भाई, तो आप फिल्टर आएगा तो नया लगा कर आपको दिखाऊंगा। जैसे देखेंगे फिल्टर आ गया। ठीक है, और फिल्टर आ गया तो इसका निकालता हूँ। ऑयल फिल्टर ना, न्यू ऑयल फिल्टर है इसका। देखिए वैसे ही सेम सेम है। इसको फिलहाल यहाँ रखेंगे और दूसरा यहाँ पे ऑयल फिल्टर कैप का ओरिंग इसके ऊपर। ओके, अब हम आपको फिक्स करके दिखाते हैं। फिक्स पहले पहले ये ऑयल फिल्टर होगा। ठीक है, सबसे ऐसे नहीं फिक्स करनी है, ज़्यादा ठीक बात है। तो ये हिस्सा देख के आपको बैठाना है, जो आपको पहले दिखाया हो ना मुहानी, उसी मुहानी में बैठाना है जो सिरोक है। ओके, देखिए मेरे भाई इसमें फिक्स कर दिया हूँ। तो आपको चेक कर लेना है मेरे भाई, ऐसे घुमा कर क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज घुमा कर आपको चेक कर लेना है। घूम नहीं जाएगा, अगर घूमेगा तो तुमको बैठा नहीं है। तो इजली बैठ गई है। और ऊपर से ये कैप लगाएंगे मेरे भाई। ठीक है, इस तरह बैठा नहीं है। ओके, मेरे भाई वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, मेरे चैनल पर चौक सब्सक्राइब करिएगा। जर्मनी वीडियो जैसे BMW, रोल्स रॉयस, बेंटली, लैम्बोर्गिनी, फरारी, मर्सिडीज, ऑडी, इन गाड़ियों को मैकेनिक का वीडियो देखना है, चाहे दुबई आना है जो सर्च करने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करो और साथ में बेल आइकन और घंटी वाला चिन्ह दबाओ। कोई भी वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपका मोबाइल पर पहुँच जाए। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। आज के वीडियो इतना ही।